तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग। क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज देखिए कि मारी कैसे घूमने के लिए गया था बाइक से लॉन्ग टूर पे। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को पत्थर से दबा दे। जिस जो चीज़ मिले उससे दबा दो भाई, लेकिन दबा दो। मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। तुझको मैं रख लूं वहां जहां पे कहीं है मेरा यकीन। मैं जो तेरा ना हुआ किसी का नहीं, किसी का नहीं। ले जाए जाने कहाँ हवाएं हवाएं, ले जाए तुझे कहाँ